हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल मिस्टीरियस टेक जीएनटी। और यार Redmi Note 9 में मुझे काफ़ी ज़्यादा एक मेजर इशू देखने को मिल रहा है। और यार आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट करके भी कहा था कि यार आपको भी वो इशू देखने को मिल रहा है। और ये सिर्फ यार Redmi Note 9 में नहीं होता है, ये अभी तक के जितने भी Redmi के फ़ोन मैंने यूज़ करे हैं, चाहे वो Note 5 Pro हो, Note 7 Pro हो, Note 9 हो, Note 8 Pro हो, सब में गाइस ये इशू मुझे हमेशा से देखने को मिला है। और ये Redmi वालों की एक बहुत बड़ी कंसर्न है। पर यार आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर आपको भी यार स्पीकर क्वालिटी आपकी लो हो गई है, अगर आपका स्पीकर साउंड आपके Redmi Note 9 या किसी और डिवाइस में भी कम हो गया है, अगर आपका स्पीकर पहले बहुत अच्छा चल रहा था पर गाइस अब वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है, तो उसे कैसे ठीक करना है। क्योंकि यार इसको ठीक करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही मेथड है और कोई भी मेथड नहीं है। और मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल गई है। वैसे मैं अभी 12.0.7.0 अपडेट पे हूँ, पर आपको एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ कि यार ये अपडेट से इसका कोई लेना देना नहीं है। अगर आप किसी भी अपडेट पे होगे तो यार ऑटोमेटिक आपका जो स्पीकर है वो कम हो जाएगा, चाहे आप 12.0.6.0 पे हो, 5.0 पे हो, किसी भी अपडेट पे हो, क्योंकि अपडेट से इसका कोई भी लेना देना नहीं होता है। मैं जब 12.0.6.0 अपडेट पे था तभी यार मेरा जो स्पीकर था वो अचानक अगले ही दिन एकदम से यार वो बहुत ज़्यादा स्पीकर क्वालिटी उसकी ख़राब हो गई। तो मैं सोच ही रहा था आपको यार ज़रूर से बताऊँगा कैसे इसे फिक्स करना है, क्योंकि इसका सिर्फ एक ही मेथड है। तो यार अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना, क्योंकि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है आपके फ़ोन के स्पीकर को ठीक करने में। और गाइस वीडियो अच्छी लगी और मेरी मेहनत अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना, और ऐसे ही वीडियोस के लिए यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करते हुए जाना। तो चलिए गाइस बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस मैं आपको सबसे पहले चेक करवा देता हूँ कि यार वॉल्यूम कितनी ज़्यादा मेरी डाउनग्रेड हो गई है। तो देख सकते हो मैंने वॉल्यूम लेवल को फुल कर दिया है और मैं अब इसे प्ले कर रहा हूँ। तो जैसा कि आपने देखा यार वॉल्यूम लेवल बहुत ज़्यादा ही मेरा डिग्रेड हो गया है। जब ये फ़ोन नया आया था इससे 15 दिन पहले भी गाइस इसका वॉल्यूम काफ़ी अच्छे से चल रहा था, और 5-6 दिनों पहले से ये पूरा का पूरा ख़राब हो गया है। पर इसका एक सॉल्यूशन, एक ही सॉल्यूशन है, आपको मैं बता दूं, सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू ये कभी फिक्स नहीं होगा। आप इंतजार करते रह जाओगे कि न्यू अपडेट आएगा और ये फिक्स होगा, पर ऐसा कभी भी नहीं होने वाला है, क्योंकि ये अपडेट की प्रॉब्लम नहीं है, ये एक हार्डवेयर इशू है। शायद यार Xiaomi अपने स्पीकर ऐसे लगाता है कि वो 1 साल के अंदर अंदर या 1 साल से थोड़े ही महीनों बाद वो ख़राब हो जाए। पर यार ये अच्छी बात यह है मेरे लिए कि मेरा जो ये फ़ोन है वो वारंटी में है। आपको भी पता है Note 9 जब रिलीज़ हुआ था वो शायद जुलाई या अगस्त में रिलीज़ हुआ था, और अभी जो महीना है जहां मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं वह मार्च का महीना। तो यार मैं वारंटी में अपने फ़ोन को बिल्कुल ही फ्री में ठीक करवा सकता हूं, क्योंकि इससे पहले भी मैंने मेरा Note 5 Pro जो है वो भी मेरा ख़राब हो गया था, उसको भी मैंने वारंटी पीरियड के अंदर ही फ्री में ठीक करवा लिया था। पर अगर आप ये वीडियो लेट देख रहे हो, आपको ये जानना है कि स्पीकर को ठीक करवाने में सर्विस सेंटर में कितना कॉस्ट आएगा, तो यार मैंने कॉस्ट दे के भी एक बार Note 7 Pro में मेरा ख़राब हो गया था पर वारंटी में नहीं था। तो यार उसको 700 रुपये से 800 रुपये के बीच में आपको लग जाएंगे अगर आपको अपना स्पीकर ऑफिशियल सर्विस सेंटर से ठीक करवाना है। तो इसीलिए मेरी एक सजेशन रहेगी, आप जब भी फ़ोन परचेज करते हो और 1 साल होने से गाइस 15 दिन पहले पहले या 10 दिन पहले पहले भी अगर आपका स्पीकर ख़राब नहीं हो रहा है, फिर भी आप एक बार सर्विस सेंटर जाओ और उन्हें बताओ कि यार मेरा स्पीकर जो है ख़राब हो गया है। क्योंकि यार ये मेजर इशू है, मैंने हर एक Redmi के फ़ोन में देखी है कि स्पीकर उनका ख़राब होता ही है, चाहे आज हो चाहे यार 1 साल 2 महीने बाद हो। तो यार आप ज़रूर से 1 साल पहले होते होते अपना जो एक बार है स्पीकर जरूर से चेंज करवा लो। उन्हें बोलो कि भाई स्पीकर की क्वालिटी बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो गई है, तो आपका स्पीकर चेंज करके दे देंगे, और वो भी बिल्कुल फ्री। आप बाद में जाओगे तो आपको 700 से 800 रुपये लग जाएंगे। तो आप बिल्कुल ही ये चीज़ ध्यान में रखना कि यार बहुत मेजर इशू आपको ज़रूर से फेस करने को मिलेगी ही, आपके पास कोई भी Redmi फ़ोन हो, क्योंकि मुझे हर एक Redmi फ़ोन में देखने को मिली है। और इसका अगर आपको कोई भी और दूसरा मेथड बताए तो सारे मेथड फेक है। कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू, कोई भी ऐप इंस्टॉल करने के थ्रू ये आपका सही नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ सर्विस सेंटर जाके सही होगा, क्योंकि एक हार्डवेयर इशू है, कोई सॉफ्टवेयर इशू नहीं है। उसीलिए यार आज की वीडियो यहीं तक ही थी। आपका कोई भी फ़ोन हो आप सर्विस सेंटर से ही जाके आपको ठीक कराना पड़ेगा। और यार वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए।